तो भाई चीकू यहाँ 4 किल के साथ है, सुधीर 2 किल के साथ, मैड भाई 3 किल्स के साथ और सुसेंटा तो डेड हो चुके हैं गाइस। अब इनकी फाइट होनी बची है सिर्फ और सिर्फ टीम नंबर 12 फ्लैश, एल ड्रैगो, रेडन और डेडपुल। यहां से एल ड्रैगो खान 98 का यूज करते हुए सामने चीकू के पास है डीपी और डीपी वर्सेस खान 98 गाइस। सुधीर खान 98 यूज करते हैं जिनको पट्टे से हेडशॉट देते हुए एल ड्रैगो बहुत ही गजब। सुधीर हो चुके हैं नॉक, मैड बॉय हो चुके हैं नॉक। अब ये करेंगे रश गाइस, मेरे ख्याल से अब इनका जाने वाला है रश। डेडपुल भी यहाँ नॉक पड़े, रेडन अकेले यहाँ से कवर दे रहे हैं आई गेस। नहीं, रेडन ने अकेले ही कर दिया रश गाइस। रेडन यहाँ से नेड करते हुए, नेड उनका वेस्ट। इतने में चीकू और सुधीर रिवाइव हो चुके हैं, मैड बॉय भी रिवाइव हो रहे हैं। सुधीर यहाँ से आते हुए रिच का फायदा लेते हुए यहाँ से शॉट्स दिए जा रहे हैं। क्या रेडन यहाँ पे 1v3 कर पाएंगे क्योंकि मैड बॉय भी हो चुके हैं रिवाइव। अब राव जी ग्रेट वर्क मोड्स। यस यार राव जी, मेरे मोड्स बहुत ही प्यारे हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं, बहुत साथ देते हैं। सीरियसली यार सैल्यूट है मेरे मोड्स को। तो टीम नंबर 31 और टीम नंबर 12 और टीम नंबर 13 की यहाँ पे फाइट है। मैड बॉय टीपीपी लेते हुए रेडन ने दरवाजा ही तोड़ दिया है गाइस। मैड बॉय का शॉट आते हुए सामने से रेडन, भाई इसका साइड का व्यू दिखाना पड़ेगा कैसे ये लोग यहाँ से फाइट ले रहे हैं। कुछ इस तरह का नजारा यहाँ से आप लोग को देखने का मिलेगा गाइस। टीपीपी का खेल चल रहा है, सारे आमने सामने खड़े हैं, बीच में है ये दो दीवारें इस छोटी सी हट के, पीछे से घूमने की कोशिश कर रहे हैं डेडपुल। और भाई नेट से हो चुके हैं आइकॉनिक सॉरी यूनिक मैड बॉय अच्छी को नॉक खत्म करते रहे और सुधीर के ऊपर रश और मैच खत्म कर दिया। भाई क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन। तो भाई यहाँ पे फ्लैश, एल ड्रैगो 3 किल्स के साथ, व्लिज रेडन 3 किल्स के साथ और आरडीएक्स डेडपुल 4 किल्स के साथ ये पूरी टीम जीत चुकी है। आरडीएक्स विनम भी है, इसमें चिकन ले लिया है इन्होंने, विनर चिकन डिनर। आई यूनिक मैड बॉय 3 किल्स के साथ, आई यूनिक सुधीर 2 किल्स के साथ